पालक पनीर के लिए मैंने थोड़ी सी पालक के साग लिए हैं। पालक पनीर बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 1 केजी पालक लिया था, जिसको मैंने बॉईल कर लिया है धनिया पत्ता देके। फिर ये प्याज लिया है मैंने 2 कट कर लिया, 25 से 30 लहसुन लिया है, काजू लिया है, ये अदरक के टुकड़े लिए हैं मैंने, 4 से 5 मैंने हरी मिर्च लिया है, और इसमें फ़ोरन के लिए जीरा, तेजपत्ता, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग है, और 2 छोटे छोटे टुकड़े दालचीनी के हैं। यहाँ पे मसालों में मैंने सबसे पहले ये धनिया पाउडर लिया है 1 स्पून, जीरा पाउडर 1 स्पून, गरम मसाला पाउडर 1/2 स्पून, थोड़ी सी ये रेड चिली है पाउडर है, आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं, 1 स्पून हल्दी पाउडर, 2 मीडियम साइज टमाटर, एंड ये फ्रेश क्रीम। चलिए मैं यहाँ पर पेस्ट कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो कोई और ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। प्याज ब्राउन होने के बाद इसमें टमाटर, काजू डालेंगे। मैंने पानी ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको मैं ढक दूँगी। अब इसमें ये पालक का पेस्ट जाएगा, मसाला फ्राई हो चुका है, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। सॉरी गाइस, मैंने नमक दिया, मैं आपको नहीं दिखा पाई, इसमें स्वाद अनुसार नमक भी पड़ा है। क्या जाएगा इसमें, अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए इसका टेक्सचर कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। फ्रेश क्रीम जो हमने रखा था वो डालेंगे।